इंजन ब्रेकिंग क्या होता है? आपने भी कभी ना कभी किया होगा इंजन ब्रेकिंग। अगर आप चलाते हो पेट्रोल इंजन का गाड़ी, पेट्रोल इंजन में इंजन ब्रेकिंग दिखाई देती है। इंजन ब्रेकिंग के टाइम पे आपका गाड़ी का स्पीड कम करने के लिए ब्रेक दबाना नहीं पड़ता, बस आपको एक्सीलेटर में अगर आप हो तो एक्सीलेटर छोड़ दो तो इंजन ब्रेक हो जाता है, मतलब गाड़ी का स्पीड कम होने लगता है। उस टाइम पे आपको क्लच दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्लच दबाओगे तो इंजन ब्रेकिंग नहीं होगा। और ये होता कैसे? एक्सीलेटर के साथ कनेक्टेड होता है बटरफ्लाई वाल्व, जो इंजन के अंदर एयर जाने आने का हेल्प करता है, उसी को हम कंट्रोल करते हैं एक्सीलेटर से। तो अगर आप एक्सीलेटर छोड़ दोगे तो वो बटरफ्लाई वाल्व कंप्लीटली क्लोज हो जाएगा, जिससे एयर पास नहीं हो पाएगा और इंजन के अंदर एक वैक्यूम क्रिएट होगा, और जिस वैक्यूम की वजह से इंजन का स्पीड धीरे धीरे कम होते लगेगा। ऐसे ही काम होता है इंजन ब्रेकिंग। क्वेश्चन हो तो